छान लेंगे, ठीक है, फिल्टर कर लेंगे इसको। एवरीबॉडी अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब? आई होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे इंशाल्लाह ताला। और जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करना। तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ एक होम रेमेडी जो बच्चों को हमारे खांसी हो जाती है, कफ हो जाता है तो हम लोग तुरंत डॉक्टर के पास चले जाते हैं ना, वो उसमें से मैं भी एक हूँ। क्योंकि बच्चों को ज़रा सा कुछ होता है फटक से डॉक्टर के पास चले जाते हैं। तो हमने सोचा कि हमें जो होम रेमेडी पता चली है तो हम आपके साथ शेयर करें, ताकि अगर हल्का फुल्का खांसी हो या कुछ भी हो तो बच्चों को हम लोग वो अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको वो होम रेमेडी शेयर करती हूँ। वो जो रेमेडी है वो 6+ मंथ्स के बच्चों को हम यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही उम्दा है। क्योंकि जब इनाया 2 मंथ्स की थी ना तब भी हम उसको यूज़ करते थे, लेकिन उसमें हम कुछ चीज़ें जो एक्सक्लूड करते थे, मतलब उसमें सिर्फ हम मस्टर्ड ऑयल गरम करके उसमें लहसुन डालते थे तो वो हम अप्लाई करते थे। तो लेकिन अब सिंस वो माशाल्लाह थोड़ी बड़ी हो गई है तो वो थोड़ा और कुछ उसमें ऐड ऑन हो गया है। तो चलिए हम आपके साथ शेयर करते हैं, और कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब करो और लाइक ज़रूर करना। तो ये है 1/4 तेल मस्टर्ड ऑयल, ये है 1 स्पून अजवाइन, वो है 4 क्लोव्स गार्लिक का यानी लहसुन, और ये है 1 क्लोव लहसुन का, ये एक लहसुन बस, सॉरी क्या इसको बोलता, लौंग, 1 लौंग है। तो चलिए अब आपको फटाफट दिखाते हैं। एंड ये वाला फॉर्च्यून का ब्रांड है, ये वाला लिया है। तो यहाँ पे रख दिया मैंने पैन, एकदम लो फ्लेम पे इसको रखना है, जितना लो हो सकता है आपकी गैस उतना लो फ्लेम पे। और फिर हम ये डालेंगे, ये डाल दिया है। अब इसको एकदम बस हल्का सा गुनगुना करना है, वार्म करना है, इसमें से धुआं नहीं निकलना चाहिए, बस इसको वार्म करेंगे हम लोग। तो ये देखिए ये वार्म हो चुका है, गुनगुना हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन, लहसुन को हम लोग हिलाते रहेंगे, इसको हम लोग करेंगे गोल्डन ब्राउन, दिखाते हैं। अब ये देखिए ये हमारा हो गया है गोल्डन, थोड़ा सा और होने देते हैं गोल्डन। तो ये अब हम इसमें डाल देंगे बिस्मिल्लाह, एक ये और अजवाइन डाल के फ़ौरन इसको बंद कर देंगे। बंद करके इसको 3 से 4 मिनट हम लोग ऐसे ही छोड़ देंगे बंद करके। देखिए ये हमारा 3 मिनट हो गया। अब इसे हम छान लेंगे, ठीक है, फ़िल्टर कर लेंगे इसको। तो इसको अभी हम ठंडा होने देते हैं, ठीक है। जब ठंडा हो जाएगा तब हम लोग इसको फ़िल्टर करके निकाल लेंगे। तो यहाँ रख दिया है, ये अब थोड़ा ठंडा होगा फिर हम इसे छान लेते हैं। तो ये हो चुका है ठंडा, अब हम इसे एयर टाइट बॉक्स में डाल देते हैं। ये देखिए ये सारा इसका जो था सब निकाल के मैंने इसको पूरा छान लिया, फ़िल्टर कर लिया। तो ये हो गया मेरा तेल रेडी। तो दिस इज़ रेडी। अब इसे आप आराम से 6 वीक्स तक यूज़ कर सकते हैं। तो मेरा तेल इज़ रेडी। आप बच्चों के पैरों में लगा दीजिए नीचे, फिर हाथ में लगा दिए, कमर में लगाइए। सो बस यही है। थैंक यू।